ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله محمد وعلى آله وصحبه. میرے محترم بزرگوں اور دینی بھائیوں، ہم نے پچھلے ہفتے حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کا تذکرہ کیا تھا، اور اس موقع پر حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے چند خاص اور معتمد اور بھروسے مند افراد کو بلایا اور ایک مشورہ طلب کیا جو بات پچھلے ہفتے گزر گئی. اس میں ایک بہت بڑے اللہ والے اور بہت برگزیدہ بندہ حضرت شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ تھے، جن کا تذکرہ میں نے وعدہ کیا تھا کہ شروع تک کرتے وقت انہی سے بات شروع کریں گے. حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے انسان تھے. اور میرے بزرگوں، اللہ والے انسان کون ہیں، کیسے ہوتے ہیں، ان کی کیا پہچان ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں، جو آیت ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، فرماتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ والے، اللہ کے نیک بندے وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں. ایمان لانا، یہ تو ماشاءاللہ اس میں پوری امت داخل ہے، سب کو یہ ایمان لاتے ہیں، لیکن اللہ والوں کے خصوصی صفات جو تقوی کے صفات ہیں اس سے اکثر محروم ہیں. تقوی، اس کا مختصر معنی سمجھا جاوے تو مطلب یہ ہے کہ اللہ سے ڈرنا اور اللہ کی فرما برداری کرنا اور اللہ کی نافرمانی سے بچنا، اس کا نام تقوی ہے. لیکن میرے بزرگوں، یہ جتنا چھوٹا سا لفظ ہے، اس پر آدمی پوری زندگی محنت کر لے، اپنی زندگی کے ایک ایک لمحات ختم کر دے، تب جا کر کوئی آدمی متقی کہلاتا ہے اور کوئی آدمی اللہ والوں کی فہرست میں اور اللہ والوں کے رجسٹر میں داخل ہوتا ہے. ورنہ چلتے پھرتے آج کل بہت سارے اللہ والے نظر آتے ہیں، بہت سارے ایسے پیر صاحب نظر آتے ہیں کہ ہم ان کو دیکھ کر کے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بہت پہنچے ہوئے انسان ہیں، لیکن ان کے حالات، ان کی زندگی تقوی سے کوسوں دور نظر آتے ہیں، ایمان کی حقیقت سے کوسوں دور نظر آتے ہیں. مارکیٹ کے اندر بہت سارے ایسے اللہ والے ہوتے ہیں کہ ان سے کہا جاتا ہے کہ حضرت نماز کا وقت ہو گیا، تو حضرت فرماتے ہیں کہ بھائی ہم تو نماز یعنی مدینے میں پڑھتے ہیں. ایسے بھی اللہ والے ہوتے ہیں. ایک واقعہ بہت مشہور ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا، ایک گاؤں کے اندر ایک پیر صاحب گئے. اس پیر صاحب کے گاؤں میں جانے کے بعد لوگوں کے اندر خوشی، لوگ جھوم اٹھے سرور مستی میں. اب اللہ والے آئے، کون ایسا انسان نہیں چاہے گا کہ اللہ والے کی دعوت ہمارے یہاں ہو،
कौन नहीं चाहेगा कि अल्लाह वाले हमारे घर पर कदम रखे तो हजरत के कदम की वजह से हमारे घर में रौनक हो जावे, हमारे घर में बरकत हो जावे। तो ऐसे ही उस गांव का एक आदमी था बेचारा, उसने दावत कर दी अल्लाह वाले की, वो पीर साहब की दावत कर दी। अब वो पीर साहब बयान वयान करके जो भी बात थी वो खत्म करने के बाद दावत में गए, हाथ में डंडा था। तो उस अल्लाह वाले, उस बेचारे गांव वाले की बीवी जो थी बड़ी मशक्कत के साथ, बड़ी मेहनत के साथ घरे के अंदर पानी कुएं पर से लाला करके उसने अपने घर पे रखा था। अब वो इतने बड़े अल्लाह वाले थे, पहुंचे हुए पीर साहब थे। जब वो आसा और डंडा लेकर घर में दाखिल हुए दावत खाने के लिए, तो वो मेहनत से 4-5-10 मटके में पानी भरे पड़े थे जो ला करके उस खातून ने रखा था। वो हर मटके पर जोरदार डंडा मारता और मारते हुए मटके को फोड़ देता, पूरा पानी बहा देता। ऐसे आगे चलता गया, 4-5 मटके फोड़ डाले। उसके बाद घर के अंदर गया, अब दावत का दस्तरखान सजा। दस्तरखान सजने के बाद उस गांव वाले इंसान की बीवी ने सोचा कि जरा इस अल्लाह वाले की जांच की जावे कि कितने बड़े कितने पहुंचे हुए हजरत हैं। तो उस पहले तो वो मटका जो फोड़ा था उससे हजरत, उस औरत ने पूछा और गांव वालों ने पूछा कि हजरत इतनी मेहनत से लोग कुएं पर से पानी भर भर के लाते हैं और आपने इतने सारे मटके फोड़ भी दिए और पानी भी बहा दिया। तो वो अल्लाह वाले हजरत कहने लगे कि खामोश हो जाओ, मदीने में आग लग रही थी, मैं यहां से बुझा रहा था। लोगों को और ज्यादा ताज्जुब हुआ कि अल्लाह हु अकबर, इतने पहुंचे हुए रहते यहां हैं और मदीने की इतनी बड़ी आग के मदीने तक पहुंच गई, बड़ी करामत है हजरत की। उस खातून को शरारत सूझी, उस घरवाली को, उसने खाना बनाया। खाने के अंदर क्या हुआ कि वो कुछ खाने के अंदर जो गोश्त वगैरह थे जिसको हमारे यहाँ दिल्ली वगैरह कहते हैं, वो उसने चावल के अंदर छुपा दिया और सादा खाना हजरत वाला के सामने में पेश किया गया। अब हजरत तलाश कर रहे हैं कि सालन तो नजर ही नहीं आ रहा है, बगैर सालन के कैसे खाएंगे। गुस्से में आ गए पीर साहब, कहने लगे शर्म नहीं आती तुम लोगों को, ऐसे खाना खिलाते हो, गोश्त कहां है। अंदर से वो औरत डंडे लेकर आई, दौड़ाई मारने के लिए कि इतना बड़ा अल्लाह वाला है कि तुझे यहां से मदीने की आग नजर आती है, खाने के अंदर सालन रखा हुआ वो नजर नहीं आता। वो भागा चप्पल हाथ में लेकर के। तो ऐसे भी पीर मेरे बुजुर्गों आजकल मार्केट में होते हैं। अल्लाह वाले हर कोई नहीं हुआ करते, अल्लाह वालों की एक शान होती है, अल्लाह वालों की एक निशानी होती है। हमारे उस्ताद हैं वो फरमाया करते थे, इस वक्त का अल्लाह वाला वो है जिसकी जिंदगी में सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो सबसे बड़ा अल्लाह वाला इंसान। हाँ, अल्लाह वाले उनकी जिंदगी के एक एक लम्हात अगर हम उठाकर देखें तो वो फर्ज तो छोड़ दीजिए, फराइज और वाजिबात अपनी जगह रहे, उनसे सुन्नत तो क्या मुस्तहब भी नहीं छूटते। एक एक जिंदगी के लम्हात वो ऐसे गुजारते हैं अल्लाह वाले कि उनकी जिंदगी का हर कदम सुन्नत के मुताबिक उठता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आशिकी में उठता है, अल्लाह की फरमाबरदारी में उठता है। कोई ऐसा काम ना हो जावे जिससे कोई अल्लाह का बंदा नाराज हो जावे, ऐसे काम से अल्लाह वाले भागते हैं। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तकून, अल्लाह वाले वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं और तकवा इख्तियार करते हैं, मुत्तकी। हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब रायपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, इनका अपना वाकिया लिखा है कि ये जब अल्लाह वाले बने, इतने बड़े अल्लाह वाले बने, इतने बड़े अल्लाह वाले बने। एक वाकिया पहले सुनाता हूं मेरे बुजुर्गों, बड़ी अजीब वाकिया है। अच्छा, ये भी याद रख लीजिए कि हम लोगों के दिमाग में एक चीज घुसी पड़ी है कि जो करामत दिखाए, जिसको कर्तव्य कहते हैं, जो कर्तव्य दिखाए उसको हम अल्लाह वाले समझते हैं। भाई, हवा में कोई उड़ने लगे हम सबसे बहुत बड़ा अल्लाह वाला है,
हालांकि उनकी जिंदगी में सुन्नत नहीं, उनकी जिंदगी में नवाफिल की पाबंदी नहीं, उनकी जिंदगी में फराइज नहीं, उनकी जिंदगी में अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं, बस हमने देख लिया कि वो कारनामा दिखा रहा है, बड़ा अल्लाह वाला है, बड़े पीर साहब हैं। तो इसीलिए एक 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 शख्स आया हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के पास, उलमाए देवबंद के बड़ों में से एक। जंगे आजादी के मौके पर 1857 के अंदर हजरत ने खुद लड़ाई में हिस्सा लिया। हजरत के पास एक आदमी आया और आकर कहने लगा कि मियां जी हमें तो तावीज दे दो। अब हजरत तावीज नहीं लिखते थे। हजरत कहने लगे भाई मुझे नहीं आता, मैं तावीज वगैरह नहीं देता, और बहुत बड़े अल्लाह वाले इंसान हैं, उलमाए देवबंद के सारे शजरे वहीं पहुंचते हैं। उलमाए अभी मैं जिनका किस्सा सुनाने वाला हूं आपको, इनसे पहले के हजरत हैं। और हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह के पास वो आदमी आया और कहने लगा कि हजरत हमें तो तावीज चाहिए। हजरत ने कहा कि हमें नहीं आता भाई, मैं नहीं लिखता तावीज। उसने कहा नहीं मियां, तावीज तो देना ही पड़ेगा आपको। अब देहात का रहने वाला था, जिद करने लगा। तो हजरत ने एक पर्चा लिया, पर्चे में लिखा कि या अल्लाह ये मानता नहीं मुझे आता नहीं, या अल्लाह ये मानता नहीं मुझे आता नहीं, तू अपने हिसाब से अपनी रहमत के साथ इसको शिफा दे दे। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला ने उसको शिफा दे दिया। तो हम लोग ये समझते हैं कोई कारनामा दिखाए तभी अल्लाह वाले, वरना अल्लाह उनकी जिंदगी पूरी की पूरी पाबंदी के साथ गुजर रही है, सुन्नत नबी के साथ गुजर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी उसको हम अल्लाह वाला नहीं समझते। पांच वक्त के फराइज नमाज बाजमात हो रहे हैं, हम उसको अल्लाह वाला नहीं समझते। हलाल कमाई खा रहे हैं, अल्लाह वाला नहीं समझते हैं। जो लोग हराम कमाई में मुब्तला है, पीर साहब दुकान खोल के बैठ गए और दुकान में बराबर दुकान चला रहे हैं, गैर महरम औरतें उसके सामने आ रही है, वो उसका हाथ लगा रहा है, उसकी नमाजें खत्म हो रही हैं, नमाज के कई कई वक्तों की नमाजें उड़ा रहा है, हम उसको अल्लाह वाले समझते हैं। तो ये हमारी नजरों का धोखा है। खैर, हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक्य मैं आपके सामने रखता हूं, अंदाजा कीजिएगा कि हजरत कितने बड़े अल्लाह वाले इंसान हैं। हजरत के जमाने में एक सरकारी अफसर का एक किसी आदमी को फांसी की सजा हुई और सरकारी कागजात जितने डॉक्यूमेंट्स थे फांसी के, वो पूरे जो कागजात होते हैं, जो कानूनी तरीके, जो कानूनी सारी चीजें गुजरती हैं उसके बाद किसी को फांसी होती है, तो वो कानूनी कागजात जितने थे वो एक अफसर मुसलमान था उसके हाथ में दे दिया कि कल इसको, कल या दो तीन दिन के बाद इसको फांसी होनी है। लिहाजा अब वो मुसलमान अफसर जो है, साइकिल का जमाना था, पीछे रख लिया और चलते चलते चला गया घर को। रास्ते में वो कागजात कहां गिर गए उसको पता नहीं चला। अब वो बेचारा परेशान, और नौबत यहां तक आ गई कि ये ऐलान कर दिया गया कि अगर कागजात नहीं मिलते हैं तो इसी को फांसी दो, इसी सरकारी अफसर को फांसी दे दो, क्योंकि इससे जुर्म हुआ है, उन्हें कागजात क्यों नहीं संभाले। अब बेचारा वो परेशान हर तरफ जा रहा है, दुआएं करवा रहा है, लेकिन कुछ हो ही नहीं रहा है। तो किसी ने उससे कहा कि भाई रायपुर चले जाओ, रायपुर ये सहारनपुर से थोड़े ही दूर फासले पर एक जगह है जहां खानकाह रहीमिया है। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह बंदे का वहां जाना हुआ। तो उस जगह पर ये हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमाते, किसी ने उसको कहा कि भाई खानकाह रायपुर चले जाओ और वहां जाकर उस अल्लाह वाले से दुआ करवा लो, शायद काम बन जाए। जब सारी तरफ जाना ही जाना है तो चलो एक बार वहां भी चलते हैं। गए, वो आदमी गया बेचारा, जाने के बाद हजारों का मजमा। पहले लोगों में अदब बहुत हुआ करता था, उलमाए किराम और अल्लाह वालों का अदब और इतना एहतराम करते थे, उनके सामने जुबान नहीं खोलते थे। काम की बात भी करने के लिए वक्त निकालना पड़ता था, देखना पड़ता था कि हजरत कब बात करने के लिए राजी हैं, उस वक्त बात किया जावे। ये नहीं कि जहां चाहे वहां रास्ते में खड़े कर लिया, हजरत हमसे एक काम है आप जरा बता दो। आजकल तो माशाल्लाह कोई अल्लाह वाले आते हैं, इतने ज्यादा उनके सामने शोर होते हैं, अल्लाह वालों को परेशानी हो जाती है कि ये कहां फंस गए।
अदब नहीं रहा मेरे बुजुर्गों हमारे अंदर, हम अपने बुजुर्गों का अदब नहीं करते, अपने अकाबरीन का अदब नहीं करते, हालांकि अदब करना चाहिए, उनके सामने दो जानू बैठने की कोशिश करना चाहिए। खैर, तो अब हजारों का मजमा है, वो बेचारा सिपाही इंतजार में कि मैं कब हजरत से बात करूं। मौका मिला, उससे पहले पहले हजरत ने कहा कि भाई आज दिल कर रहा है मिठाई खाने की। हजरत ने क्या कहा? अरे भाई अब आज दिल कर रहा है मिठाई खाने की, अच्छी मिठाई कहाँ मिलती है? सबने नाम बताया सहारनपुर, वो तो रायपुर और जहां हजरत की खानका है वो तो बिल्कुल जंगल का इलाका, दरियाए जमुना है, यमुना नदी है, उसके बाजू में वो खानका है, तो जंगल ही जंगल, कोई बागात है। आज भी वैसा ही है, थोड़ी बहुत तरक्की हुई है, उस वक्त तो छप्पर थे घास के। तो हजरत ने कहा कि आज मिठाई खाने का दिल करता है, कहाँ मिठाई मिलती है अच्छी? तो किसी खादिम ने बतलाया हजरत सहारनपुर के अंदर फुला दुकान है वहां, फुला दुकान है वहां। हजरत ने कहा एक फुला जगह का भी रहने वाला दुकान चलाता है? तो सबने कहा हाँ, वो जगह के रहने वाला भी एक हलवाई है, वो दुकान चलाता है। हजरत ने कहा कि सुना है वहां अच्छी मिठाई मिलती है। अब वो जो आदमी सिपाही था वो बैठे बैठे एकदम अंदर अंदर खुश होने लगा कि भाई बिना कुछ बोले हुए अपना काम बन गया, अब जाता हूं मैं उस दुकान पे जाकर के मिठाई लेकर के आता हूं, न जाने ये बेचारा फकीर आदमी, मौलवी आदमी और ये अल्लाह वाला दुर्वेश आदमी कितने दिनों से मिठाई नहीं खाई है, बेचारा कितना भूखा है, हम तो यही सोचते हैं। वो सिपाही साहब ऐसा सोच करके बड़ी खुशी के मारे सहारनपुर गया, और सहारनपुर में जाकर उस दुकान पर पहुंचा और दुकान वाले से कहा भाई तुम्हारे यहाँ ये मिठाई मिलती है? हाँ मिलती है। का जरा चखाना एक? का ठीक है। एक कागज लिया, कागज के अंदर मिठाई दी, उस सिपाही को दे दिया, चख लो इतनी अच्छी मिठाई बनती है। अब वो आदमी जैसे ही मिठाई लिया उसकी नजर पड़ी उस कागज पर, तो वो कागज उसके फाइल का था। वो हैरान कि भाई ये तो हमारी फाइल का है, इसी की वजह से मुझ पर अब फांसी आने वाले हैं, बताओ और कागज कहाँ है इसके? कहा हमें क्या मालूम, वहां देखो कचरे का डब्बा उसमें होगा। मारा हाथ तो सारे के सारे फाइल मिल गए। ये अल्लाह वाले थे मेरे बुजुर्गों। ये एक वाकया मैंने सिर्फ इतना सुनाया, ये अल्लाह, ये मकाम तक आदमी कैसे पहुंचता है, अल्लाह वाला कैसे बनता है, यूं ही नहीं बन जाता है। हजरत अपनी जुबान ही खुद फरमाते हैं, हजरत के सवाने में लिखा है, हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह को जब दिल में शौक हुआ कि मुझे बैत होना है, मुझे किसी अल्लाह वाले के कदम में पड़ना है, तो आप वहां से अपने पड़ोस मुल्क, उस वक्त मुल्क तकसीम नहीं हुआ था, पड़ोस मुल्क के अंदर एक जगह है सरगोधा, वहां एक जगह है तकरीबन कुछ नाम है उसका धंधिया ऐसा कुछ नाम है, वहां के रहने वाले देहात के थे, पहले आ चुके थे, देवबंद के अंदर पढ़े, रामपुर के अंदर पढ़े, दिल्ली के अंदर पढ़े, फिर चले गए थे। दिल में ख्वाहिश हुई, शौक बड़ा, अंदर रूहानी बेचैनी बढ़ी। हाँ, रूहानियत एक चीज इंसान का जिस्म है, ये जिस्म अलग है, इसकी दवाई ये है कि हम मेडिकल में जाएं, हम डॉक्टरों के पास जाएं, जिस्म की बीमारी ठीक हो जाती है, लेकिन एक बीमारी अंदर की है, रूहानी बीमारी है, रूहानी बेचैनियां है, रूहानी परेशानियां है, इसके भी डॉक्टर अल्लाह ने पैदा किए, अल्लाह वाले वही रूहानी डॉक्टर है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं इतना सारा इल्म हासिल किया, इमाम गजाली जैसा कोई अब हो ही नहीं सकता, इतने बड़े इल्म के पहाड़ थे। लेकिन वो फरमाते हैं कि जब मुझे अंदर से महसूस हुआ कि मेरे ये सारे इल्म तो कुछ भी नहीं है, मेरे ये दीन का काम तो कुछ है ही नहीं, अंदर परेशानी हुई कि इस इन सारे उलूम में नूरानियत कहां से लाई जावे, तो किसी अल्लाह वाले की तलाश में निकल गए। और जब अल्लाह वाले से जुड़े उसके बाद सारी चीजों में महसूस होने लगा कि वाकयातन हाँ मैं कोई चीज हूं, मेरे पास जो इल्म है इसके अंदर कुछ है। तो खैर, हजरत फरमाते हैं कि मुझे शौक हुआ, मेरे अंदर बेचैनी बढ़ी कि मैं किसी अल्लाह वाले के कदमों में पड़ जाऊं। तो दिल ने कहा कि हजरत शाह अब्दुल रहीम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह जिनकी कब्र मुबारक रायपुर के अंदर मौजूद है, उनके पास चला जाना चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे पास वक्त नहीं है, वरना मैं इन अल्लाह वालों के वाकयात आपको सुनाता, ये कौन लोग। हजरत शाह अब्दुल रहीम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में पड़ना चाहा, खत लिखा कि हजरत मैं आपसे बैत होना चाहता हूं। हजरत ने फरमाया भाई मैं तो कुछ भी नहीं हूं, मैं तो कुछ भी नहीं हूं,
हमारे जमान उस वक्त हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह बाहयात थे, और रायपुर से ज्यादा दूर नहीं, कुछ ही दूर 20-25-30 किलोमीटर के करीब करीब के अंदर गंगो है, सहारनपुर जिला है, गंगो के अंदर हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह, अभी जो मैंने वाक्य सुनाया वो तावीज वाला, तो वहां गंगो के अंदर चले जाओ, बड़े हजरत मौजूद हैं। हजरत ने फरमाया कि दूसरा खत लिखा कि हजरत मैं तो आप ही से बैत होना चाहता हूं, मैं वहां नहीं जाना चाहता। तो हजरत ने वो खत अपने खानकाह के सारे लोगों को दिखलाया, कहा ये है सच्चा तालिब, कि एक बार मना करने के बाद भी यही आना चाहता। हमारा क्या हाल है, हम किसी अल्लाह वाले से जुड़ना चाहें, अगर उनसे मौका ना मिले जाओ भाई, इससे बड़े बड़े अल्लाह वाले हमारे पास मौजूद हैं, इतनी एक कौन सा मौलवी है, इसके अलावा दूसरे बहुत सारे मौलवी हैं, पूरे मार्केट में मौलवी ही मौलवी नजर आते हैं, हम धुतकार देते हैं, बाज मर्तबा हमारी आजमाइश होती है, अल्लाह वालों की चौखट पर बगैर आजमाइश के कुछ नहीं होता। तो खैर मेरे बुजुर्गों, हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया गया, जब आप आए हैं तो लिखा है कि 7 साल तक, जब आए खानका के अंदर तो खानका के अंदर कोई खाने पीने का इंतजाम नहीं, जंगल का इलाका है, दरियाए जमुना के किनारे में जंगल है, और जंगल के अंदर एक आम का बाग है, और बागीचे के अंदर एक छप्पड़ है, झोपड़ी है, हाथ लगाए तो हाथ लग जावे छत के अंदर, ऐसी झोपड़ी है। और वहां हजरत शाह अब्दुल रहीम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमा है, हजरत के खानका के अंदर खाने खिलाने का कोई निजाम नहीं, एक खादिम थे, वो खादिम मकई भुट्टा उसका आटा जो था, आटा को ऐसे ही बना बना के कच्चा पक्का खिला देते थे सबको। हजरत कहते हैं कि एक दिन मैं मौका पा करके बावर्ची खाने में गया, और उस पकाने वाले से कहा कि भाई जरा अच्छी पका लिया करो, तो एक दिन का ठीक है कल पक जाएगा, दूसरे दिन क्या हुआ कि एक तरफ की रोटी अच्छी रही, दूसरी तरफ पूरी कच्ची थी, फिर मैं गया कि हजरत आज तो एक तरफ अच्छी पकी दूसरी तरफ कच्ची, हजरत ने उस खादिम ने कहा कि चल निकल यहां से, यहां तू मेहमान बन के आया है, बारात में आया है, या अपने इस्लाह करवाने आया है। हजरत कहते हैं हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह कि मेरा दिल तो डर गया कि कहीं ये हजरत तक शिकायत ना पहुंचा दे और मेरी यहां से मुझे हजरत निकाल ना दे। सच्चे तालिब बनकर गए थे 7 बल्कि 14 साल के करीब करीब मेरे बुजुर्गों, कैसा मुजाहदा किया है, वो कच्ची रोटी और कच्चे आटे की रोटी खाते थे जिसकी वजह से पेट के अंदर कीड़े हो गए, ऐसा मुजाहदा। ठंडी का मौसम, हजरत फरमाते जब ठंडी का मौसम होता था तो उस ठंडी के मौसम में ओढ़ने के लिए कुछ नहीं, रहने के लिए कौन सी जगह, कोई पक्का और बेहतर एयर कंडीशन मकान नहीं, नहीं, एक घोड़ा बांधने की जगह थी किसी आदमी की, वहां पर रहने की एक जगह मिल गई, उससे इजाजत लेकर के जमीन साफ करके एक कंबल मिली दरिया जमुना के किनारे में, उसी को जाकर धो लिया, और धोने के बाद 3 दिन लगे सुई से उसको गांठने में, उसको गांठा, और गांठने के बाद वही कंबल बिस्तर भी था, वही जानमाज भी, वही सोने की चीज, कुछ था ही नहीं। फरमाते हैं कि जब ठंडी आती बहुत, यूपी की तरफ बिहार की तरफ तो ठंडी बहुत ज्यादा लगती है, जब ठंडी आती तो हजरत फरमाते हैं कि मैं मस्जिद के अंदर चला जाता, मैं चटाई के अंदर लिपट जाता खानका के अंदर जाकर, लेकिन दोनों तरफ से, सर की तरफ से, पांव की तरफ से हवा लगती, ठंडी की वजह से नींद ना आती थी, इसकी वजह से उठ करके फिर रात भर जिक्र में लगा देता, कभी कभी मगरिब से इशा तक जाकर के जहां पानी गर्म करने का चूल्हा जलता था वहां बैठकर जिक्र करता रहता था, उसकी गर्मी महसूस करता था, रहने की कोई जगह नहीं, खाने की कोई चीज नहीं, यूं ही मुजाहदा किया मेरे बुजुर्गों, 14 साल तक इतने मुजाहदात किए और इतनी परेशानियां उठाई, उसके बाद ऐसे अल्लाह वाले बने जो वाकया मैंने सुनाया कि आदमी को देखकर पहचान लेते थे कि इसके अंदर क्या है, ये यहां खानके के अंदर क्यों आया। और मेरे बुजुर्गों जब बात की बात है, उसके बाद जब हजरत शाह अब्दुल रहीम साहब बड़े हजरत का इंतकाल हो गया, उसके बाद खानका के अंदर रहने लगे, सफर हुआ, आप जहां भी जाते थे अक्सर कई मर्तबा जो है लखनऊ के अंदर तशरीफ ले गए, लखनऊ के अंदर जो दावत व तबलीग का मरकज था वहीं आराम करते,
और वहीं रहते थे और हजरत का बयान होता रहता था। हजरत के साथ जो खादिमीन हजरत थे वो पूरे शहर के अंदर गश्त के लिए जाते थे, एक एक दो दो घंटे तक दूसरी दूसरी मस्जिदों में हजरत के साथ वाले लोगों का बयान होता, शाम को सब जमा होते सब कारगुजारी सुनाते। इनके साथ हजरत मौलाना नियाज साहब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जो हमने बतलाया था पिछले हफ्ते, ये इनके साथ हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह इतना गहरा ताल्लुक था, इतना गहरा ताल्लुक था कि जब भी कहीं से जाते और दावत का काम करके आते थे सबसे पहले खानकाह रहीमिया के अंदर रायपुर जाते, वहां जाकर तीन चार दिन गुजारते और उसके बाद फिर निजामुद्दीन आते। इतना गहरा ताल्लुक। इसी गहरे ताल्लुक की वजह से बाद में जब हजरत का इंतकाल होने लगा हजरत जिमान अलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह का, तो हजरत को बुलाया और फिर उन्हीं से मशवरा लिया कि अब मेरे बाद किसको इस दावत तबलीग का जिम्मेदार बनाया जावे, किसके हवाले यह काम किया जावे। तो हजरत और हजरत शेखुल हदीस हजरत मौलाना जकरिया साहब रहमतुल्लाह अलैह जो फजाइल आमाल के लिखने वाले हैं, उनके मशवरे से और दूसरों के मशवरे से दो बुजुर्गों के नाम, बल्कि कई बुजुर्गों के नाम पेश किए गए थे, इनमें हजरत जी मौलाना अली यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का नाम पेश किया गया था। खैर मेरे बुजुर्गों, मैंने पिछले हफ्ते वादा किया था कि शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े अल्लाह वाले थे, ये हमारे बुजुर्गों, ये अल्लाह वाले हैं, इनकी चौखट पर जाना और इनके कदमों में पड़ना हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी। हम लोग अल्लाह वालों को भी पहचानना चाहते हैं, उनके घरों में जाएंगे, उनके घरों को देखेंगे, उनके लिबास को देखेंगे। अल्लाह वालों के लिबास नहीं देखे जाते, उनकी सोहबत इख्तियार की जाती है। अल्लाह वालों के खाने नहीं देखे जाते, उनकी सोहबत इख्तियार की जाती है, उनके कदमों में पड़ा जाता है। तो हमारे अंदर की चीजें जागती हैं। एक वाकया मुख्तसर बस खत्म करता हूँ बात को। हजरत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह कुतुबे वक्त थे, जंग आजादी के अंदर हिस्सा लिया, बहुत बड़े अल्लाह वाले इंसान थे। हजरत मौलाना सफदर अमीन साहब मनाजिर इस्लाम है, बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं। उन्होंने कहा कि एक मरतबा मैं किसी हाल के अंदर था और हजरत का बयान अखबार के अंदर छपा था कि जब अल्लाह वालों के कदमों में पड़ते हैं और अल्लाह की नूरानियत दिल में आती है तो आदमी हलाल से बचता है, हराम से बचता है, हलाल को इख्तियार करता है और उसके अंदर नजर आने लगता है उसको कौन सी चीज हलाल है कौन सी चीज हराम है। तो मेरे साथ कॉलेज के अंदर और उस हॉल के अंदर बहुत सारे हमारे साथी थे, हमने कहा चलो जरा आजमाते हैं कि ये वाकईतन हजरत तो बहुत बड़े हैं, देखें इनके इनके पास भी वो नूर है, वो रूहानियत है कि वो हलाल और हराम को पहचान लेंगे। तो ये लोग गाड़ी करके लाहौर गए और जाने के बाद वहां खानकाह के अंदर पहुंचे तो पहुंचने के जाने के पहले पहले कुछ हराम पैसे कुछ हलाल, हराम मतलब सूद का पैसा, सूद का पैसा उसके कुछ फल्लिए और कुछ हलाल पैसों के फल्लिए मिला करके लेकर गए और ले जाने के बाद हजरत के पास में रख दिया। हजरत हम आए हैं बहुत दूर से आपसे मुलाकात के लिए, ये कुछ तोहफा आपके लिए लेकर आए हैं। हजरत ने देखते ही फरमाया मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के तोहफा लाए हो या आजमाने आए हो। अल्लाह अकबर, तोहफा लाए हो या आजमाने आए हो। हैरान रह गए वो लोग कि हजरत नहीं नहीं तोहफा ही लें। फिर हजरत ने पूरा वाक्य सुनाया। उसके बाद क्या हुआ, हजरत मौलाना सफदर अमीन साहब कहते मैंने सोचा बैत हो जाऊं, इतने बड़े अल्लाह वाले हैं, आजमाते हैं ना हम, पहले आजमाए फिर बैत होंगे, तो अब आजमा लिया कि अल्लाह वाले चलो बैत हो जाते हैं। हजरत ने कहा कि अब बैत की नीयत से नहीं आए थे, जिस नीयत से आए थे आपकी नीयत पूरी हो गई, आप जा सकते हैं। भगा दिया, चले गए मायूस होकर। बाद में हजरत ने असर की नमाज, इमाम भी थे, इमामत कराई असर की और असर की नमाज के बाद फिर मजलिस लगी। वापस आए मौलाना सफदर अमीन साहब, उन्होंने कहा हजरत अब बैत की नियत से आया हूँ, बैत कर लीजिए। फिर बैत कर लिया। तो मेरे बुजुर्गों, ये अल्लाह वाले हैं, हमें अल्लाह वालों की कदर करनी चाहिए। इस जमाने में जो भी अल्लाह वाले हैं हमें उनकी कदर करनी चाहिए। अल्लाह मुझे और आपको अपने अकाबरीन अपने उलमा की कदर की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।